सर्दियों में जंगल में बर्फबारी होने लगी। सब जानवर घरों में बंद हो गए, लेकिन बलि बाहर खेल रही थी। अचानक एक बर्फानी जिन आया और पूरा जंगल बर्फ से ढांप दिया। बलि छिप गई और जिन का पीछा किया। उसने देखा कि जिन दरअसल तन्हा था और सिर्फ खेलना चाहता था। बलि ने उससे बात की और कहा, अगर तुम चाहो तो हमारे साथ खेल सकते हो, मगर बगैर बर्फ के। जिन मान गया। उसने अपनी ताकत से बर्फ हटा दी और बलि के साथ खेलने लगा। सब जानवर बाहर निकले और खुश हो गए। बलि ने सबको दिखाया कि समझदारी और दोस्ती से बड़े मसाइल हल हो सकते हैं।